हेलो गाइस, आपका वेलकम है हमारे नई वीडियो पे। गाइस हमारे पाइपेक्स इसलिए हो चुके सबसे सफर में थी और हमारी नई कॉस्ट्यूम इसलिए आई है क्योंकि मैंने वीडियो बनाई पर वो रिकॉर्ड ही नहीं। सॉरी फॉर गाइस, हमने ये भी चलाया था, ये भी चलाया था और हमारे 6 इतने कम हो चुके हैं। देखिए हमने इतना कुछ किया था पिछली वीडियो में। हमने 3.2x से 5x पर ले आए थे हम। और मैंने आपको इनका मतलब बताया था, एक ट्रिक भी बताई थी, बहुत कुछ बताया था, पर वो वीडियो रिकॉर्ड ही नहीं हो पाई और सॉरी फॉर दिस थिंग। वैसे आप सब्सक्राइब नहीं करते, आपका सपोर्ट नहीं आ रहा है। तो अगर गाइस हमारे प्लीज़ मुझे सब्सक्राइब कीजिए। वैसे अभी इसमें कम से कम लग जाएंगे 5-6 डेज एक और सब्सक्राइब यानी कि 1 सब्सक्राइबर होने में। गाइस देखिए मेरी ट्रिक। गाइस मैं बहुत ज़्यादा ट्रिकी हूँ इस गेम में। गाइस मुझे वो गेम बहुत अच्छे से आती है। हम इस गेम को अभी 2 बार और खेलेंगे अगर हम आउट नहीं हुए। गाइस देखिए इस बार तो मेरा हाई स्कोर, शायद पिछली बार का मैं भूल चुका हूँ हाई स्कोर गाइस इस बार। गाइस मेरा वैसे हाई स्कोर 144 का है, यानी कि 144,000 का है। अब यहाँ पे 600 है। गाइस अब लास्ट टाइम है, हम इसे खेलेंगे। मैं जान कुछ होता हूँ कि मैं ज़्यादा बड़ी वीडियो नहीं लाना चाहता और मुझे ये भी चाहिए थे। देखिए गाइस कितनी जल्दी बढ़ा है और ये कैसे बढ़ाएंगे तो ओके गाइस समझ आ गया। हमें बहुत सारे मिशन करने पड़ते हैं इसके लिए। गाइस देखिए 9 हो चुके हैं। इसका स्कोर हमारा 10,000 का था, वो तो जल्दी जीत जाएगा। तो गाइस मैंने चैनल अभी बनाया तो आप बहुत सपोर्ट दीजिए और जो भी मुझे कमेंट करेगा मैं उसे शाउट आउट भी दूंगा। नो मैं उसे शाउट आउट भी दूंगा। देखिए हम इस बात को तोड़ के देंगे। तो बाय। मैं आशा करता हूँ कि आपको ये वीडियो बहुत अच्छी लगी होगी। प्लीज़ शेयर करें, लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब